औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद कैसर शाह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अल सैयद गोट फार्म के नाम पर। तो व्यूअर्स, आज हफ्ते का दिन है और हफ्ते वाले दिन लगती है चक मदरसा बकरा मंडी। तो आपका भाई आज चक मदरसा बकरा मंडी में मौजूद है और आज इंशाल्लाह जी आपको 2025 की कुर्बानी वाले लाटे चेक कराऊंगा, प्योर मक्खी चीनी नस्ल के जानवर चेक कराऊंगा, हैवी किस्म के जानवर भी चेक करवाऊंगा और नॉर्मल वेट वाले जानवर भी चेक कराऊंगा। वीडियो को आपने कंप्लीट वॉच करना है। वीडियो अच्छी लगे तो अल सैयद गोट फार्म को आपने लाजमी सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, साथ में घंटी के बटन को ऑल पर लाजमी प्रेस करना है ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त पहुंचता रहे। तो व्यूअर्स, बात वो होगी जो हक पर मुबनी होगी, ठीक है। और इंशाल्लाह आपके भाई को किसी किस्म का कोई लालच नहीं है। अल्लाह की ज़ात को हाजिर नाजिर करके बोल रहा हूँ कि जो अपडेट देता हूँ ना वो रियल में अपडेट होती है। अगर मैं व्यूज़ के लालच में कुछ और बताऊँ और जो भाई दोस्त मसलन सियालकोट, कराची, लाहौर, पेशावर, क्वेटा से आते हैं, इतने दूर दूर सफ़र करके आते हैं और इधर आकर फिर उन्हें जो जेन्युइन रेट चल रहे हैं मंडियों में वो जब वो सुनेंगे तो वो बोलेंगे यार यूट्यूबर तो झूठ बोलते हैं। तो इंशाल्लाह भाई मैं आपका टाइम ज़ाया बिल्कुल नहीं करूँगा, आपको किसी किस्म का कोई धोखा नहीं दूंगा, आपको वो बातें बताऊँगा जो इधर मंडियों में चल रही हैं और वो रेट लेकर दूंगा जिस रेट पर जानवर इंशाल्लाह इधर सेल हो रहे हैं या जिस रेट पर जानवर जो है ना जी इधर जानवरों की डिमांड होती है जी। बाकी व्यूअर्स, बाकी वीडियो को आपने कंप्लीट वॉच करना है। तो ये लाट है जी 2025 की कुर्बानी वाली लाट है, ठीक है। टोटली वाइट चीने बकरे हैं। कितने बकरे हैं, कितना इनका रियल वेट है, मुंह से कितने दांत हैं, अभी भाई से पूछते हैं। पहले आप तसल्ली से चेक कर लें जी। जी अस्सलाम वालेकुम लाला, कितने जानवर हैं? 25 जानवर हैं। मुंह से कितने के दांत वाले हैं? अच्छा, 2 दांत और 4 दांत वाले हैं, टोटल 25 हैं। जिंदा वजन एक बकरे का कितना होगा? वज़न का नहीं पता, तकरीबन मेरे ख्याल से व्यूअर्स जो वज़न है ना वो 75 से लेकर 80 केजी इनका वज़न है लाइव वेट, ठीक है। और मुंह से 2 दांत 4 दांत। सर क्या डिमांड हो रही है? 2,40,000 पर बकरा। फाइनल क्या हो जाएगा लाला? 2,20,000। कमी पेशी करें लाला, रेट आपका ज़्यादा है, कमी पेशी करें सर। पूरे 2 लाख, पूरे 2 लाख पर बकरा, 2 लाख पर बकरा। व्यूअर्स चेक करें, जानवर अच्छे हैं नो डाउट। ये देखें माशाल्लाह। बाकी इसमें वाकई यार 100 केजी वाले बकरे भी मौजूद हैं क्योंकि बकरे टोटल इकट्ठे खड़े हैं इसलिए नहीं अंदाज़ा हो रहा। 2 लाख भाई डिमांड कर रहा है जी। मोबाइल नंबर इंशाल्लाह भाई से लेंगे। मोबाइल नंबर बताओ जी। 0307 जी जी, ये भाई का मोबाइल नंबर है, ठीक है। और टोटल 25 बकरों की लाट है जी। मुंह से 2 दांत और 4 दांत वाले बकरे हैं जी। ये दूसरी साइड से आपको चेक करा दूं व्यूअर्स, ये देख लें जी व्यूअर्स। तो उस लाट के बाद ये लाट चेक कर लें। माशाल्लाह भाई के पास बहुत ही हैवी किस्म के जानवर हैं और प्योर मक्खी चीनी नस्ल के जानवर हैं व्यूअर्स। वीडियो थोड़ी सी लंबी इसलिए बनाता हूँ कि बकरों की अपडेट जो होती है ना वो कंप्लीट आपसे शेयर करता हूँ व्यूअर्स। कुछ दोस्त होते हैं जो कि ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं वॉच करते, तो बराए मेहरबानी वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लिया करें, इसमें आपका ही फ़ायदा होता है क्योंकि इसमें मैं हर पॉइंट आपसे शेयर करता हूँ बकरों के हवाले से। बाकी ये बकरे हैं जी बिल्कुल जिस तरह मैंने स्टार्टिंग में एक लाट लगाई थी सेम उसी तरह के ये जानवर हैं जी। तो इस भाई से इंशाल्लाह बातचीत करेंगे। पहले आप जानवर तसल्ली से चेक कर लें जी कि बकरे कौन सी कैटेगरी के हैं, कितने वेट वाले बकरे हैं जी। बाकी माशाल्लाह जानवर चेक करें व्यूअर्स, खूबसूरत जानवर हैं, हेल्दी हैं और माशाल्लाह बेहतरीन ज़बरदस्त चीज़ें हैं जी। चेक करें व्यूअर्स जी। अस्सलाम वालेकुम लाला, कितने जानवर हैं आपके पास? सर 21 बकरे हैं। मुंह से कितने दांत वाले हैं? अच्छा, 2 दांत, 4 दांत और 6 दांत। 21 बकरों की क्या डिमांड हो रही है पर पुट्ठे के हिसाब से? 1,75,000। फाइनल क्या हो जाएगा सर? तकरीबन 1,60,000। 1,60,000 भाई डिमांड कर रहा है जी। 2 दांत, 4 दांत और 6 दांत वाले बकरे हैं। चेक करें व्यूअर्स।
ठीक है व्यूअर्स, हर एंगल से आप जानवर चेक करें व्यूअर्स। 1,60,000 पर बकरा जी। जी व्यूअर्स, तो व्यूअर्स आज चक मदरसा बकरा मंडी में माशाल्लाह टोटली मक्खी चीने जानवरों की लाटें आई हुई हैं। तो मैं तो कोशिश कर रहा हूं कि आपको क्लियरली और तसल्ली से चेक करा सकूं जानवर, लेकिन भीड़ रश इतना है कि आपको मैं तसल्ली से जानवर नहीं चेक करा सकता। बाकी 100% कोशिश करूंगा कि आपको जानवर तसल्ली से चेक करवा सकूं। अभी ये लाट है जी, बड़े जानवरों से थोड़ी से नॉर्मल वेट वाले ये जानवर हैं। पहले जैसे मैंने आपको 2 लाटें चेक कराई हैं स्टार्टिंग में, उनसे ये नॉर्मल वेट में है। बाकी माशाल्लाह बच्चे बहुत अच्छे हैं, ज़बरदस्त माशाल्लाह जानवर हैं। चेक करें मुंह से कितने दांत हैं और कितने टोटल जानवर हैं, ये सारी डिटेल भाई से लेंगे। पहले आप तसल्ली से चेक कर लें जी हर एंगल से। ये देख लें जी माशाल्लाह ज़बरदस्त। साइड पर होना, दूसरी साइड से भी आपको चेक करा दूं व्यूअर्स। माशाल्लाह जानवर अच्छे हैं, खूबसूरत जानवर हैं व्यूअर्स। बाकी लेना देना नसीब की बात है। आपके भाई का काम है कि आपको रियल अपडेट दूं, ठीक है। माशाल्लाह सुपर, माशाल्लाह ज़बरदस्त रेंज वाले जानवर हैं। अच्छा लाला, कितने जानवर हैं टोटल? सर कितने जानवर हैं? ये टोटल 55 बकरा है, वो वाले भी हैं इनमें? अच्छा, तो पहले मैं तसल्ली से टोटल 55 बकरा ही चेक करा दूं व्यूअर्स। टोटल भाइयों के पास है 55 बकरा, ठीक है। और माशाल्लाह टोटली 2 दांत, ठीक है। और इनमें कुछ जानवर होंगे जो 4 दांत होंगे। ये जानवर भी इन्हीं बकरों के साथ हैं, ठीक है व्यूअर्स माशाल्लाह। और ये भाई जो है ना जी रेगुलर काम करने वाले भाई हैं, इनसे आप जो है ना जी डील करें, इंशाल्लाह 100% ये काम करने वाले भाई हैं। सर 55 बकरे हैं आपके पास, क्या डिमांड हो रही है? 1,20,000 पीस। सर जो फाइनल आपने लेना है वो बताएं। 1,10,000 में। 1,10,000 फाइनल? बिल्कुल देख लें, कभी भी पेशी भी हो जाएगी। सर कितनी की हो जाएगी? सर तकरीबन बता दें। 1,05,000 को। सर मोबाइल नंबर बता दें। 7 जी जी 721 45 29 721 42 29, ठीक है जी 42 29। बाकी व्यूअर्स अभी आप देख सकते हैं माशाल्लाह जी, बिल्कुल आपका भाई जो है ना जी एक घरेलू शौकीन भाई के पास आया है जी। माशाल्लाह उसने घर में ये एक छोटा सा सेटअप बनाया हुआ है। बाकी माशाल्लाह जी उसने घर में ये जानवर तैयार किए हैं। इंशाल्लाह पूछेंगे कि भाई आपने क्या खिलाया है, ठीक है। ये सारी डिटेल लेंगे। पहले आपको पता है ना शीदे पहलवान वाले बकरे मैंने आपको दिखाए थे, माशाल्लाह सेम वैसी ये चीज़ें हैं माशाल्लाह, उससे ऊपर है नीचे नहीं है। चेक करें माशाल्लाह, लेना देना नसीब की बात है व्यूअर्स। मेरा तो यही काम है कि यार आपको शौक़ वाले जानवर चेक करवाऊँ, ठीक है। बाज़ वक़्त ऐसे लोग भी हैं जो कमेंट करते हैं कि कैसर भाई अगले बंदे के जानवरों की आप तारीफ़ ज़्यादा कर देते हैं, इसलिए वो रेट जो है ना वो ज़्यादा डिमांड करने लग जाते हैं। भाई ऐसे जानवर होंगे तो भाई सीधी सी बात है, तारीफ़ तो करनी पड़ेगी। माशाल्लाह खूबसूरती के साथ साथ वेट चेक करें। इब्रार भाई साइड पर हो ना, ये चेक करें माशाल्लाह, ये बच्चा चेक करें व्यूअर्स। बाकी लेना देना नसीब की बात है जी, ठीक है। क्या बात है जी माशाल्लाह, तकरीबन 4.5 से लेकर 5 मन वाले बकरे हैं जी। चेक आप कर सकते हैं व्यूअर्स, चीज़ें आपकी आंखों के सामने हैं जी। तो इब्रार भाई कुर्बानी के मुतल्लिक कोई नुक्स ऐब तो नहीं है किसी भी बकरे में? साफ है। अच्छा साफ़ है। बाकी इब्रार भाई जो है ना जी थोड़ा सा मुझे गाइड कर रहे हैं। बाकी बकरे जो हैं इस अंकल साहब के पास हैं जी माशाल्लाह। तो इंशाल्लाह पूछेंगे कि क्या खिला पिला रहे हैं आजकल और क्या। इतनी मेहनत करता है, इसमें बड़े जानवर वो नुक्स वाला जानवर नहीं रखता। हाँ वो नुक्स वाला जानवर नहीं लेता है, आपने सही बात सारी मेहनत ज़ाया हो गई। ठीक है जी, ठीक है, ये बात भी ठीक है। जो बंदा ऐसे जानवर तैयार करता है पहले वो तसल्ली से जानवर ख़रीदने से पहले तसल्ली से जानवर चेक करता है कि यार किसी जानवर में कोई मसला मसलाई तो नहीं है, क्योंकि उसने फिर जो है ना जी व्यूअर्स पूरा साल रखने होते हैं या 2 साल रखने होते हैं, फिर जाकर इतने जानवर तैयार होते हैं जी। इब्रार भाई तो खुराक में वैसे पूछें क्या चीज़ खिला रहे हैं? डकरा, चने का डकरा, गंदम होती है, मकई होती है और चना होता है। 4 चीज़ें मिक्स होती है। 4 चीज़ें मिक्स होती है। और दूध वगैरह भी देते हैं? दूध वगैरह भी पिला रहे हैं अंकल जी? कितना दूध? एक दिन में एक बकरे को कितना दूध पिला रहे हैं? 8 बकरों को 10 किलो रोज़ाना दूध पिला रहे हैं। ये भैंस का या गाय का? अच्छा जी, ये भैंस का जो है ना जी रोज़ाना 10 लीटर दूध पिलाया जाता है इन 8 बकरों को, ठीक है व्यूअर्स।
और साथ में ऑयल वगैरह तेल वगैरह भी दे रहे हैं बकरों। अच्छा, तकरीबन 1 मन 8 बकरों ने तेल भी ले लिया है जी सर्दियों में। ये ना भी और खुराक देने का भी एक टाइम होता है, सीज़न होता है, ठीक है ना जी। तो ये जो ऑयल वगैरह होता है ना, सरसों का ऑयल, तो ठीक है ना जी। तो वो नहीं वो उधर अभी हम आएंगे, अभी ना बांध इस अभी ना बांधे ना, अभी ब्रीडर क्वालिटी के जानवर भी अंकल के पास खड़े हैं व्यूअर्स, तो इंशाल्लाह वो भी आपको मैं चेक करवाऊंगा, ठीक है। क्या बात है जी, माशाल्लाह, ज़बरदस्त ज़बरदस्त चीज़ें हैं व्यूअर्स, चेक करें माशाल्लाह। इसके बाद आपको और बड़े जानवर चेक कराऊंगा जो ब्रीडर हैं इस भाई के पास, ठीक है जी। वो अभी ब्रीडर हैं, ठीक है। वो वाले जानवर भी इंशाल्लाह मैं आपको चेक करवाऊंगा। आपने बस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। आपके लिए मेहनत करता हूँ इलाके में, जिस भाई के पास मुझे मालूम होता है कि इसके पास शौक़ वाले जानवर हैं, जाकर आपको भी वो शौक़ उसका चेक करवाता हूँ, आपकी खिदमत में लगा रहता हूँ व्यूअर्स। आपका राइट बनता है कि आप जो है ना जी मुझे सपोर्ट करें, मेरे चैनल को सपोर्ट करें, क्योंकि मेरे चैनल पर आपको रियल अपडेट मिलेगी। जितने का जानवर होगा उतना ही रेट आपसे मांगा जाएगा, ठीक है जी। तो सर ये 8 बकरों की क्या डिमांड है इब्रार भाई? ये 8 बकरों की डिमांड क्या है फाइनल? वो अभी मैं पूछ रहा हूँ ना, कह रहा है कि अगर सारे को इकट्ठे बकरे लेगा ना, हाँ ठीक है, 5 लाख को फाइनल। अच्छा, 5 लाख रुपए एक बकरे की डिमांड है। अंकल जी कोई प्यार मोहब्बत करें, थोड़ा बहुत की प्यार मोहब्बत कर दें, चलो थोड़ी बात प्यार, तकरीबन 4.5 लाख को फाइनल करें, आपकी मेहरबानी मेहरबानी, शुक्रिया जी। 4.5 लाख को आप ये बकरे ले सकते हैं। मैं अपने ईमान से कह सकता हूँ व्यूअर्स के ये बकरे वाकई बहुत मुनासिब रेट में आपको बन रहे हैं। तो इब्रार भाई ये अभी जो एक बकरा है ये तकरीबन 5 मन का है, ये वाला 5 मन। एक दफ़ा छोड़ कर बाहर ले आए ताकि मेरे व्यूअर्स को पता चले। ये आगे से निकाले ना, ये पैड़ा, हाँ ये निकाले ना व्यूअर्स। ऐसा जानवर आपको पता है कि वो शीदे पहलवान के पास थे तो उसने 10-10 लाख डिमांड की है, ठीक है ना। अल्लाह पाक इनके ईमान की सलामती रखे, नहीं दिए। तकरीबन मेरे पास पार्टियाँ दी, ये देखें माशाल्लाह, ये बकरे ले जाएं 4.5 लाख में यार, बम्पर प्राइज माशाल्लाह जी। ऑफर भाई ने आज लगा दिया जी, क्या बात है, माशाल्लाह माशाल्लाह, ज़बरदस्त हो गया जी। पूछ लो कि एक बकरे का नहीं देगा, एक मिसाल है अगर ये औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद कैसर शाह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अल सैयद गोट फार्म के नाम पर। तो व्यूअर्स आज माशाल्लाह जी एक दफ़ा फिर आपका भाई माशाल्लाह जी एक भाई के पास आया है जी, जिसने माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त कमाल का शौक़ किया हुआ है। आज इंशाल्लाह जी पहले आपको मैंने शीदे पहलवान के बकरे चेक करवाए थे जिसमें बीतल नागरे भी थे और मक्खी चीने भी थे, ठीक है नहीं। और आज इंशाल्लाह जी एक भाई के पास आए हैं माशाल्लाह, इसके पास बहुत ही ज़बरदस्त खूबसूरत हैवी किस्म के जानवर, फुल तैयार जानवर। और माशाल्लाह ये टोटल जानवर फॉर सेल हैं। कितने में माशाल्लाह जी ये भाई कितनी डिमांड कर रहा है, कौन से ये वेट के हैं, क्या इनकी हाइट लेंथ है, ये सारी डिटेल दूंगा इसी वीडियो में। आपने वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच करना है। वीडियो अच्छी लगे तो अल सैयद गोट फार्म को आपने लाजमी सब्सक्राइब करना है। इब्रार भाई को 2-3 बकरे ले हैं इधर, तो व्यूअर्स वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है, क्योंकि आपके लिए आपका भाई काफ़ी मेहनत करके वीडियो बनाता है। ये देखें, और माशाल्लाह आपने यार लाजमी पढ़नी है क्योंकि फुल साइज़ के और हैवी किस्म के जानवर हैं। ये देखें माशाल्लाह जी, ये वाला ले हैं इब्रार भाई, क्या बात है, ये वाला भी निकालें जी। टोटल कितने बकरे हैं और कौन सी डिमांड रेंज वाले हैं और भाई क्या डिमांड कर रहा है और कितने में ये जानवर होने चाहिए, ये सारी डिटेल इंशाल्लाह आपसे शेयर करूंगा जी। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त कमाल का जानवर है जी। बाकी लेना देना नसीब की बात है जी। माशाल्लाह आपने लाजमी पढ़नी है। ये देखें जी, सीने चेक करें, प्योर मक्खी चीनी नस्ल के ये जानवर हैं जी, ठीक है जी। और टोटल जानवर कितने हैं और भाई क्या डिमांड कर रहा है आगे चलकर इंशाल्लाह आपसे शेयर करूंगा जी। चेक करें व्यूअर्स, माशाल्लाह ले आए जी, ले आए बाहर ले आए माशाल्लाह जी, सियालकोटी कलर, ठीक है व्यूअर्स। एक एक जानवर आपको चेक करवाऊंगा, ठीक है। क्या बात है इब्रार भाई, मुंह से कितने दांत है? तकरीबन 6 दांत 8 दांत है। 6 दांत और 8 दांत वाले बकरे हैं। मुंह खोल, ये 6 दांत में है जी, ठीक है व्यूअर्स। और माशाल्लाह बहुत ही कमाल की चीज़ है जी, चेक करें। वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़रूर बनेगी, बाकी इंशाल्लाह
बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी वाले जानवर आपको चेक कराऊंगा। अगर आपने ऐसे बच्चे लेने हैं 2026 की कुर्बानी के लिए तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। बाकी ये जानवर भी फॉर सेल हैं, अगर ये आपको चाहिए तो भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। बाकी जिस भाई के पास ये जानवर मौजूद हैं उसका नंबर वगैरह भी लेंगे। सीना चेक कराएं जी, माशाल्लाह। मुंह से ये भी तकरीबन 6 दांत या 8 दांत होगा। चलाएं थोड़ा सा आगे। 47 इंच इसका कट है। अच्छा 47 इंच इसकी हाइट है। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। और इन्हें क्या खिलाया जाता है ये सारी डिटेल इंशाल्लाह जी इसी वीडियो में आपको मिलेगी। अगर आपने भी बकरे इसी तरह माशाल्लाह तैयार करने हैं तो आपको क्या चीज़ खिलानी चाहिए ये इंशाल्लाह जी थोड़ी देर तक आपको इसी वीडियो में इंशाल्लाह बताया जाएगा जी। माशाल्लाह। बाकी तकरीबन मेरे ख्याल से इनका वज़न कितना होगा एक एक बकरे का ज़िंदा? बकरा तकरीबन ये यानी कि कम से कम एक बकरा तकरीबन 4 मन का होगा। हाँ 4 मान से तकरीबन, हाँ मुझे भी पता है। 5.5 मन 6 मन का बकरा वो चेक कराए ना 47। हाँ वो वाला दोबारा चेक करा दे। अच्छा तो व्यूअर्स इसमें तकरीबन 4 मन से ऊपर वाले बकरे हैं, 5 मन 4.5 मन 5 मन 5.5 मन। अभी ये चीज़ देखें माशाल्लाह, ये चीज़ चेक करें इब्रार भाई, इसका कितना लाइव वेट होगा? 5 मन से तो ऊपर होगा। हाँ तकरीबन 5 मन से ऊपर होगा जी माशाल्लाह। ये चीज़ चेक करें व्यूअर्स, मुंह से 6 दांत, कमाल की चीज़ है। किसी किस्म का कोई मसला इसमें। एक दफ़ा थोड़ा सा चला फिरा कर भी दिखा दे। ये देखें माशाल्लाह। वो वाला भी ले आए हैं अंकल जी, वो वाला जो अभी छोड़ा है वो वाला भी ले आए हैं। ये तकरीबन 5.5 है। अभी आपका मैंने थंबनेल लगाना है, ठीक है इब्रार भाई। तो अभी माशाल्लाह चेक करें व्यूअर्स, क्वालिटी चेक करें। ये होता है माशाल्लाह, ये सीना चेक करें और लेग इसकी चेक करें माशाल्लाह, बैल के जितनी मोटी लेग है, ठीक है ना। जब आप ख़रीदारी करें ना खीरे बच्चे लें तो कोशिश करें कि मोटी लेग वाले लें। सही है इब्रार भाई, चला फिरा कर। ये क्यों थोड़ा सा ये नाखन की वजह से चलने में थोड़ी सी दिक्कत महसूस हो रही है। नाखन अभी फ्रेश बनाए हैं। ये ले आए जी, वो वाला बकरा ले आए इब्रार भाई माशाल्लाह। चेक करें व्यूअर्स, कमाल के जानवर है जी। ये देखें माशाल्लाह चीज़ आई है जी, बहुत ही मतलब का जानवर है जी, बहुत ही मतलब का। 5-5 मन 5.5 मन वाले बकरे भी मौजूद हैं जी, ठीक है व्यूअर्स। खूबसूरती है, वेट माशाल्लाह जी, वेट के साथ साथ खूबसूरती भी है। ऊपर खींचे ना यार, सही तरह से बकरा चेक करें।